हेलो गाइज, वेलकम बैक टू माय चैनल। ये मैं वीडियो बहुत ही शॉर्ट वीडियो बनाने वाली हूँ उन सब्सक्राइबर्स के लिए, उन व्यूअर्स के लिए जिसने मुझे पूछा था आप आपके बर्ड को बोलना कैसे सिखाते हैं। रियो 3 मंथ्स का है, अभी तक कुछ बोलता नहीं है, बस न्यू आवाजें निकालता है। तो मैंने उसे 2-3 वर्ड सिखाने की कोशिश की है, अब तक वो बोला नहीं है। मैं उसे मम्मा सिखा रही हूँ, मैं उसको सिखा रही हूँ गिव मी अ किस, मैं उसको सिखा रही हूँ आई लव यू, मैं उसको सिखा रही हूँ पीकाबू। सो मैं जब उसकी तरफ देखती हूँ तो मैं जस्ट उसको बोलती हूँ रियो कैन यू से मम्मा, कैन यू से मम्मा, रियो से मम्मा, मामा कैन यू से मामा, हे से मामा। फिर मैं उसे बोलती हूँ रियो आई लव यू, आई लव यू, आई लव यू। फिर उसे पीकाबू सिखा रही हूँ, पीकाबू Rio, let's do peekaboo. Peekaboo. What? Peekaboo. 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 ऐसे चीजें मैं उसे सिखाते रहती हूँ। जब से वो आया है, जब से हम उसे लाए हैं, तब से मैं उसे ये सारी चीजें सिखा रही हूँ। एंड आई एम श्योर कि वो मम्मा बोलना जल्दी सीखेगा, पीकाबू सीखेगा, आई लव यू सीखेगा। तो ऐसी छोटी छोटी चीजें आप उसे सिखा सकते हो। अभी मैंने आपको ये 3-4 चीजें बताई है। ये मैंने एक दिन में 4 वर्ड्स नहीं बोले हैं। मतलब मैंने उसको कंटिन्यू 15 दिन एक वर्ड सिखाया, फिर कंटिन्यू 15 दिन दूसरा वर्ड सिखाया, फिर कंटिन्यू 15 दिन तीसरा वर्ड सिखाया। ऐसे हर एक दिन में एक वर्ड कंटिन्यू बोलती रहती थी। अभी वो 2-3 महीने का है, तो जब से उसे हम लाए हैं तब से वैसे कर रहे हैं। तो मेरी बच्ची भी उसे वैसे ही बोलती है, मेरा बेटा भी आके उसे वही बोलता है, वही वर्ड, सेम वर्ड हम घर में सारे लोग उसको रिपीट करते हैं। जैसे मैं मम्मा बोल रही हूँ तो वो लोग भी आके बोलते हैं रियो के लिए से मम्मा, मेरा बेटा आके बोलता है रियो से मम्मा, तो मेरे हस्बैंड भी बोलते हैं क्या रियो से मम्मा। तो सारे लोग एक ही वर्ड घर पर सिखा रहे हैं, ऐसे नहीं कि अलग अलग वर्ड सिखा रहे। तो इससे वर्ड को आसानी होती है वर्ड कैच करने के लिए, वर्ड समझने के लिए कि कौन सा वर्ड उनको बोलना है। अगर आप एक साथ उन्हें बहुत सारे वर्ड सिखाएंगे और घर के अलग अलग लोग आके अलग अलग वर्ड सिखाएंगे तो वर्ड सीखेगा नहीं। आपको एक वर्ड कंटिन्यू बोलना है और वही वर्ड सारे घर वाले, सारे फैमिली मेंबर बोलते रहेंगे तो बर्ड वो आसानी से सीखेगा। ओके गाइज, थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो। ऐसे ही आप आपके बर्ड को वर्ड सिखाते रहिए, प्रैक्टिस करते रहिए। आई एम श्योर एक दिन वो बोलेगा और बात करने लगेगा। थैंक यू, बाय बाय।